सत श्री अकाल सारिਆਂ ਨੂੰ, ਵੱਡਾ ਵਰਕਰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਸਵਾਗਤ ਹੈ। ਅੱਜ ਆਪਾਂ ਪਾਰਟੀਸ਼ਨ ਡਿਜ਼ਾਈਨ ਦੇਖਾਂਗੇ, ਕਿਚਨ ਪਾਰਟੀਸ਼ਨ ਤੇ ਡਰਾਇੰਗ रूम पार्टीशन। जिस तरह ये किचन का गेट बनाया गया जी, इस तरह ड्राइंग रूम का गेट काफ़ी वधिया बनाया गया। तो इस गिलास आप टफन का गेट ला सकते हैं, टफन शीशे का। तो आप किचन के लाइटिंग का काम तो उपर एमडीएफ कट के इस तरह सारे डिजाइन आप काफ़ी वधिया लेके आए। तो वीडियो नूं एंड तक जरूर देखा करो। जे वीडियो वधिया लगदी है तो शेयर ते लाइक जरूर करया करो। जो भी अपने चैनल ते पहली बारी आया, अपने चैनल नूं सबसक्राइब जरूर करे जी। इस तरह गेट काफ़ी वधिया सारे के सारे पार्टीशन डिजाइन। वीडियो एंड तक देखने सारे का धन्यवाद।